जी नाज़रीन, आप देख सकते हैं ये कितने खूबसूरत बकरे हैं, शानदार बकरे। हाँ जी, क्या रेट है आपका? थक गए हो? काला के चिट्टा। ये देख सकते हैं कितने खूबसूरत इसके इसके कान चेक करें, कितने खूबसूरत कान है इसके। इसके कानों से पकड़ के देख सकते हैं आप। कितने का? 1 लाख जी। 1,70,000। 1 लाख 70,000 का। 71 के 70 70 का। 1,70,000 का। आप की गाल है, इतना सस्ता? हाँ जी यार, मैं भी है बार 3-3 लाख तक लगे हुए हैं, तुम 1,70,000 दे रहे हो। वो बड़े हसन भाई है, वो बड़े हसन की केड़ी नस्ल है? ये राजनपुरी। राजनपुरी नस्ल? हाँ जी। दोंदा है फटो हजरा दहाओ जी, दंद पटो है, दंद वहां साफ किते नहीं किते हैं? आगे होके दिखाओ। चोगा जी, ये चोगा है जबरदस्त। की खुराक है दी? बड़ा पहने हैं, चौकर पहने हैं, खाल पहने हैं, भूम पहने हैं। अच्छा हाँ जी सही। तो कितनी देर में तैयार हो इंदा है जानवर? जानवर तो टाइम लग जाना भाई। कितना टाइम? तकरीबन चंगी तरह पालो तो साल लग जाता है। अच्छा हाँ जी। तेनू कितनी देर पालिया? इन्हों 3 महीने का पालिया गया। 3 महीने पालिया बस? हाँ जी। किने दा लिया सी? सच सच दसना है? ए मैंने बहुत नहीं बता। सच दसना है? सच मैंने बहुत। देखो नसीब मुकद्दर अपना अपना, तुसी मेहनत कर रहे हो, तुसी इन्नी दूर लैके आए हो, ताड़ी मेहनत दा तंसिला मिलेगा। लेकिन जेहड़े देख रहे ने बाहर दे मुल्क वाले ने सानू भेजा जी, जाओ मंडी में दसो की रेट है, किने दा खरीदया, किने दा पिया, किन्ना खर्चा आया, ते तुसी लैके आए हो, की खर्चा, किने दा लिया सी आ जानवर? सच सच दसना ए 70-80 के लेके है। अच्छा बहुत खर्चा हो गया। सही, कितना खर्चा हो गया? बहुत बहुत। किने जिन्हें नग लेके आयो? एक एक किने किने सर, किने नग लेके आयो? 44 बकरा है जान। 44 बकरा? हाँ जी सही। तो माशाल्लाह सब दी शेप एक जैसी है। किनी एज दे विच सी जेड़ा ना इन्हां नूं पालिया सी? किनी देर हो गई इन्हां नूं रखिया तुसीं? इन्हें को 3 महीने हो गए असीं सांभिया। अच्छा हाँ जी। बेचने किने आए पहले? किन्ना ज्यादा तुहानूं उहदा ਇਹਨਾਂ ਖਿਆਲ ਰੱਖਣਾ ਪੈਂਦਾ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਇਨਸਾਨ ਖਿਆਲ ਰੱਖਦਾ? ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਣਾ ਪੈਂਦਾ ਨਾ, ਇਵੇਂ ਇਹਨੇ ਕੋਈ ਪਿਆਰ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਬਸ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੁਲਕੀ ਹਾਲਾਤ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ, ਮਹਿੰਗਾਈ ਦਾ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਅੱਜ ਕੀ ਹੈ ਕੱਲ ਕੀ ਹੈ, ਤੇ ਕਿੰਨਾ ਖਰਚਾ ਆ ਗਿਆ, ਤੇ ਕੀ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਵਕਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦੇ ਜਾਨਵਰ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਠੀਕ ਠਾਕ ਅੱਛੇ ਦਾਮੋਂ ਸੇਲ ਹੋ ਜਾਣਗੇ? ਅੱਲਾ ਖੈਰ ਕਰੇ ਸੇ ਬਸ। ਕਿੰਨੇ ਸੇਲ ਕਰਤੇ ਨੇ ਹੁਣ ਤੱਕ? ਸੇਲ 10 ਕਿਤਨ ਸੇ ਤੇ 10 ਬੇਲ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਫਿਰ ਲੈ ਆਏ ਹੋ? ਹਾਂਜੀ ਸਹੀ। ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹੋ? ਟਰੱਕ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹੋ, ਬੱਸ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹੋ, ਕੋਈ ਸਪੈਸ਼ਲ ਗੱਡੀ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹੋ? ਸਪੈਸ਼ਲ ਗੱਡੀ ਕਰਾਤੇ ਨੇ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਤੇ। ਅੱਛਾ ਹਾਂਜੀ ਬਸ। ਖੁਰਾਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਕਰਦੇ ਹੋ? ਪਾਣੀ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਕਰਦੇ ਹੋ? ਗੰਦਮ, ਚੌਕਰ, ਖਲ, ਚਣੇ ਤੇ ਪਾਣੀ ਪੀਉਣ ਵਾਲਾ। ਅੱਛਾ ਅਗਰ ਕੋਈ ਇਨਸਾਨ ਜਿਹਨੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਾਰੋਬਾਰ ਸਟਾਰਟ ਕੀਤਾ, ਅਗਰ ਕੋਈ ਬਾਹਰ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਬੈਨੂਨੀ ਮੁਲਕ ਦੇਖ ਰਹੇ ਨੇ ਲੋਕ, ਹਾਂਜੀ ਉਹ ਅਗਰ ਸਟਾਰਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹਣ ਤੇ ਕਿੰਨਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ ਤੇ ਕਿੰਨਾ ਆਸਾਨ ਹੈ ਕੰਮ? ਬਸ ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਕੰਮ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਹਾਂਜੀ। ਇਹ ਸਿਰਫ ਆਸਾਨ ਦਿਹਾਤੀ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ, ਜਿਹਨੇ ਪਿਆਰ ਪਿਆਰ ਜੇ ਬੱਚੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਨਾ, ਇਵੇਂ ਬੱਕਰੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ। ਇਸ ਬੱਕਰੇ ਦਾ ਨਾਮ ਕੀ ਰੱਖਿਆ ਜੀ? ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਮਿੱਠੂ। ਮਿੱਠੂ ਨਾਮ ਹੈ? ਮਿੱਠੂ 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 ਮਿੱਠੂ। ਅੱਛਾ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ, ਇਹਦੇ ਇਲਾਵਾ ਵੱਡੇ ਜਾਨਵਰ ਵੀ ਰੱਖਦੇ ਸਿਰਫ ਬੱਕਰਿਆਂ ਨੂੰ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ? ਇਹ ਬੱਕਰੇ ਵੀ ਰੱਖਦੇ ਆ, ਲੇਲੇ ਵੀ ਹੈ, ਬੱਚੇ ਵੀ ਹੈ, ਇਹ ਬੱਚੇ ਆਪਣੇ ਖਲੋਤੇ ਹਨ। ਅੱਛਾ ਹਾਂਜੀ। ਕੀ ਇਹਦੀ ਕੀ ਡਿਮਾਂਡ ਹੈ ਤੇ ਕਿੰਨੇ ਮਨ ਹੋਏਗਾ? ਹੋਏਗਾ ਤਕਰੀਬਨ 6-7 ਮਨ ਹੋਏਗਾ। ਡਿਮਾਂਡ ਇਹਦੀ 8 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਇੱਕ ਦੀ। ਇੱਕ ਇੱਕ ਵੱਡੇ ਜਾਨਵਰ ਦੀ 8 ਲੱਖ? ਹਾਂਜੀ। ਇਹ ਨੁਕਰੇਨ। ਇਹ ਕਿਹੜੀ ਨਸਲ ਹੈ? ਰੁਕ ਨੁਕਰੇ। ਅੱਛਾ ਗੁਲਾਬੀ ਗੁਲਾਬੀ ਰਾਜਨਪੁਰ ਨੁਕਰੇ ਸਰ। ਅੱਛਾ ਸਰ, ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹਾਂਗਾ। ਅਸੀਂ ਅਕਸਰ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦੇ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਮੰਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਗਰ ਜਾਨਵਰ ਨੂੰ ਦੇਖਿਆ ਜਾਏ, ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਵੱਡੇ ਜਾਨਵਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਏ, ਅੱਜ ਉਹਦਾ ਕਰੀਬ ਚੱਲੀਏ। ਮੰਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਗਰ ਦੇਖਿਆ ਜਾਏ ਤਾਂ ਜਾਨਵਰ ਬੜਾ ਸ਼ਰੀਫ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਇਹਨੂੰ ਗੱਡੀ ਤੋਂ ਉਤਾਰਿਆ ਜਾਏ ਤੇ ਜਾਨਵਰ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਆਪਣਾ ਰੂਪ ਚੇਂਜ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਹੈ, ਇਹਦੀ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? ਅੱਲਾ ਦੇ ਰਾਹ ਤੇ ਕੁਰਬਾਨ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜੀ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਰਾਹ ਤੇ ਕੁਰਬਾਨ ਹੋ ਜਾਣੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕੁਰਬਾਨ ਹੋਣਾ, ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਬਰ ਦੇ ਦਿੰਦਾ। ਜਿਹੜਾ ਖਿਆਲ ਅਸੀਂ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਨਾ, ਬੱਚੇ ਵਰਗਾ ਜਿਵੇਂ ਬੱਚੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਅਸੀਂ ਖਿਆਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਆਪ ਖਾਣਾ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਇਹ ਬੱਚੇ ਦਿੱਤਰਾਏ ਐਵੇਂ,
नहीं कुछ शिकायत मिलियां सन जी इन्हों इंजेक्शन लगाए जाते हैं इन्हों जरा ना नशे ले टीके लगाए जाते क्या एच हकीकत है या नहीं? नहीं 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 कुछ भी नहीं, ये खास चीज़ है, खालिस आते हैं थकावट से थक जाते हैं और ये इनको पता है कि हमें यहाँ जाना है कुर्बान होना है, इसमें कोई मिलावट नहीं, कोई शक वाली बात नहीं है। इस जानवर को कितनी देर होगी आपके पास? इस जानवर को तकरीबन यहाँ मेरे साथ हुए 10 दिन हो गए जी, अभी तो 10 दिन हुए, पहले भाई के साथ रहते थे तकरीबन। आपके पास आपने आपने पाले हैं ये? मुझे बताएं कितनी एज थी इसकी, कितनी उम्र थी जब आपने इसको खरीदा या इसको? 8 माह का था। अच्छा 8 माह का, 8 माह उस टाइम के हमारे पास ही है। अच्छा अच्छा, हाँ जी। तो लगाव तो बहुत ज्यादा हो गया होगा आपका इस जानवर के साथ? सारी सी बात है, तो पर जो होते हैं साथ उनका बहुत ज्यादा लगाव हो जाता है, वो दिन रात मेहनत करते हैं पूरी इसके। सही, तो आपका कोई स्पेशल फार्म है? नहीं फार्म नहीं है, ये घर ही सम्मेले पाले हैं, कुछ शौक ही है पहली दफा। अच्छा, पहले डेयरी फार्म था जानवरों का। कितनी देर से आपने ये शौक पाला हुआ है और कितनी देर से आप ये जानवर तैयार कर रहे हैं? ये फर्स्ट टाइम तैयार किए हैं। अच्छा, फर्स्ट टाइम किए हैं। तो कोई मुश्किलात पेश आई जो देखने वाले हैं? बेसिकली हम आए इसी मकसद के लिए थे, ओवरसीज पाकिस्तानियों को ने हमें बोला था कि आप हमें बताएं, हम लोग इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं यहाँ पे जो पाकिस्तानी मौजूद हैं उनके रिश्तेदार, तो इस हवाले से अब हम आए थे। आपने फर्स्ट टाइम ये जानवर पाला, कितने जानवर पाले हैं आपने? फर्स्ट टाइम हमने 10 जानवर पाले हैं। अच्छा, ये बड़े ही? हाँ बड़े जानवर पाले। सही, तो क्या मुश्किलात पेश आई, क्या चीज़ आपको फेस करनी पड़ी? स्टार्टिंग में थोड़ा सा मसला बनता है, लेबर का ज़्यादा इशू बनता है। अच्छा, क्योंकि जब तक उनके साथ प्यार से रहेंगे ना तो वो भी आपका इनका ज़्यादा ख्याल रखते हैं, आप लेबर का ख्याल रखें वो इनका ज़्यादा ख्याल रखेंगे। आपने 10 जानवर ऐसे जो है ना परचेज किए हैं, 8-8 माह के, 9-9 माह के, 6-6 माह के, ऐसे ही? तो 10 जानवरों के लिए कितने आपने जो है ना स्टाफ रखा था जो इसका ख्याल रखते हैं? 3 लड़के थे। तीन लड़के? 3 लड़के। इनको नहलाते हैं, इनको खिलाते पिलाते हैं, इनकी देखभाल प्रॉपर करते हैं, प्रॉपर तरीके से। सही, तो अगर बात की जाए खाने पीने की, तो खाने पीने का क्या हिसाब किताब है, क्या आप खिलाते पिलाते हैं? नॉर्मल डाइट है, कोई स्पेशल डाइट नहीं दे रहे। अच्छा, चारे पे या साइलेज हो गया उसके अलावा को बंडा इनकर खुद ही तैयार कर रहे हैं मीट के लिए, कोई स्टीराइड नहीं दे रहे, कोई इसको स्टीराइड का आपको पता है नुकसान होता है, स्टीराइड का ऐसा जानवर दिखते का नहीं, वो काफ़ी हेल्दी होता है, वो सब जारी तौर पर नज़र आ जाता है ये स्टीराइड वाला। तो माशाल्लाह आपका ये एक्सपीरियंस इख्तिताम पज़ीर है, 10 दिन रह गए हैं पीछे, ईद के 9 दिन रह गए हैं, तो आने वाले जो साल है उसके लिए क्या आपने ज़हन बनाया है, जो आपने एक्सपीरियंस पूरे साल में देखा, आपने बहुत चीज़ें फेस की होंगी, कुछ चीज़ें आसान भी लगी होंगी, कुछ चीज़ों में मुश्किलात भी पेश आई होंगी, अगली बार जब आप आएंगे तो कितने जानवर लेके आएंगे? इंशाल्लाह 50 लेकर आएंगे। अच्छा माशाल्लाह माशाल्लाह, क्योंकि मेरा कुछ शुरू से रुझान इनकी तरफ है जानवर। अच्छा, मैं खुद एक वेटरनरी डॉक्टर हूँ। अच्छा माशाल्लाह, तो डेयरी फार्म भी है गाय का, लेकिन ये शौक फर्स्ट टाइम किया इंशाल्लाह। अच्छा, अच्छा मुझे बताएं, लेकर चलेंगे डॉक्टर साहब, मुझे बताइएगा कि पिछले साल अगर देखा जाए तो बड़े जानवर को लेते हुए लोग घबरा रहे थे, इस साल भी सुनने में आ रहा था जितना वो एक दानों वाला सिस्टम अल्लाह की तरफ से एक जो ना वबा चली थी, तो वो क्या रीजन बनी उसकी, क्यों ये बड़े जानवरों पर अटैक किया उसने? वो ज़्यादातर मसला बना है गर्मी की वजह से, गर्मी की वजह से आपको पता है जैसे कोरोना आई ऐसे ये लंफी स्किन आई, कराची से पहले कराची आई है क्योंकि बाहर से इम्पोर्ट हो रहे थे जानवर। अच्छा, तो वहाँ से फिर आस्ता आस्ता पूरे पाकिस्तान में फैल गई थी, लेकिन अभी अल्हम्दुलिल्लाह रिकवर है, कोई मसला नहीं। अगर इस बार अभी वैक्सीन हमारे जानवरों को ऑलरेडी हो चुकी है। अगर अगर जानवरों को जानवरों की केयर की जाए, अगर इनको मेडिसिन का ख्याल रखा जाए, तो कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो ना जानवरों के लिए बहुत ज़रूरी हैं? खुराक की बात की जाए या मेडिसिन की बात की जाए, कितना टाइम पीरियड होता है इसका? खुराक सबसे पहले तो डिवर्मिंग होनी चाहिए ना पेट के कीड़ों के लिए। अच्छा, उसके बाद इनका जो वैक्सीनेशन है ना शेड्यूल वो प्रॉपर चलने को, तो ना ये बीमार होते हैं तो ना कोई मसला मसाइल ज़्यादा बनता है, तो वैक्सीनेशन टाइम पर करवानी चाहिए। देखने वालों को क्या कहना चाहेंगे, अगर वो कारोबार स्टार्ट करते हैं तो क्या करना चाहिए उनको? कारोबार स्टार्ट करना चाहिए, ज़रूर करना चाहिए, जो इंटरेस्ट रखते हैं उनको करना चाहिए, कोई बुरा नहीं है, एक हलाल काम है, कोई बुरा काम तो है नहीं। अच्छा, एक चीज़ और मैं कहना चाहूँगा, सुनने में आ रहा है काफ़ी लोगों ने ये भी बोला कि ये जो लास्ट 15 दिन होते हैं ना ईद के करीब करीब के, लोग जो है ना मंडी में आ जाते हैं, यहाँ से जानवर खरीद के यहीं पर सेल कर देते हैं, ऐसे ही है, तो क्या इसमें मुनाफा होता है? इसमें होता है मुनाफा, लेकिन ऐसा ऐसा जानवर का जो रेट है ना वो आप होता जाता है। अच्छा, यानी कि इसका नुकसान जो है खरीदार को पड़ता है, सही है, क्योंकि एक ने लिया उसने प्रॉफिट रखा, उसने प्रॉफिट रख के ही आगे देगा ना, तो वो खरीदार के लिए नुकसान होता है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया सर आपका, आपका कीमती वक्त है, अल्लाह पाक आपको जो है ना कामयाब करे। जी नाज़रीन, आप देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत यहाँ पे जानवर हैं, ये देखें ये कितना खूबसूरत जानवर है, मारता तो नहीं है अभी, अभी थोड़ा सा ये डर रहा है। नाज़रीन, ऐसी अपडेट के साथ दोबारा हाजिर होऊंगा, तब तक के लिए मुझे दे इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।